इस वार कणक के नाड़ की मंग घट होने करके लोगों ने फ्री के नाड़ की तूड़ी भी नहीं बनाई तो किसान भरा अग लाने की बजाय गट्ठा बनवा रहे हैं। बड़ी वधिया गल आ ते गट्ठा बना के रख लैणगे, बाद विच काम आ सकदियां ने। इहदी तूड़ी भी बना सकते हैं, डायरैक्ट भी आपां पट्ठियां 'च उतर सकते हैं। बड़ी तगड़ी मशीन है यार। कहते हैं भी 265 हॉर्स पावर ट्रैक्टर आ ते जिहड़ी आ पिछे बेलर मशीन आ 3 ਤੋਂ 4 ਕੁਆਂਟਲ ਦੀ ਗੱਠ ਬਣਾਉਂਦੀ ਆ। ਆ ਦੇਖੋ बड़ी भारी ਗੱਠ आ, कल्ला बंदा ਤਾਂ ਹਿਲਾ भी नहीं सकता इनू।